उपकूल बंगोपसागर में भूमिकंप होइछि। सोमवार सकाळ प्राय 8:30 बेले यह भूमिकंप अनुभूत होता। यार तीव्रता 5.1 को रेकर्ड करा जायछि। एने नेशनल सेंटर फॉर सिमोलॉजी पक्षर सूचना दी जायछि। ओडिशार पुरीर पूर्व को 421 किलोमीटर पूर्व दक्षिण पूर्व दूरवर्ती बंगोपसागर मध्य अनुभूत होइछि। भूगर्भर 10 किलोमीटर आभ्यंतर ए भूमिकंपर केन्द्रस्थल रही सूचना मिली। सोमवार सकाळ 9:02 बांग्लादेश राजधानी ढाका, चट्टग्राम और अन्य स्थान में 5.2 तीव्रतार भूकंप अनुभूत होइछि। एथिरे कौनसी क्षयक्षतिर सूचना एपर्यंत मिलना। ब्यूरो रिपोर्ट, मोबाइल न्यूज 24/7।